पेशावर में आला सतह के इजलास में फैसला किया गया कि नेटो कंटेनर्स का कोई टर्मिनल आबादी के करीब नहीं बनाया जाएगा। रिंग रोड पर मौजूद टर्मिनल खत्म कर दिए जाएंगे। इनकी जगह जीटी रोड पर आबादी से दूर टर्मिनल बनाए जाएंगे। नेटो सप्लाई के दौरान पुलिस टीमें मुसलसल गश्त करेंगी। नेटो कंटेनर्स की रात के वक्त आमदोरफ्त पर पाबंदी होगी। किसी हादसे या नाखुशगवार वाकये की सूरत में नेटो कंटेनर्स को शहर से दूर रोक लिया जाएगा। शहरी इलाकों में पुलिस और खैबर एजेंसी में पॉलिटिकल इंतजामिया और FC हिफाजत की जिम्मेदार होगी। ऑयल टैंकर एसोसिएशन ने वाजे किया है कि नेटो सप्लाई के दौरान किसी भी हमले की जिम्मेदार हुकूमत होगी। और भाई क्या